नमस्कार विद्यार्थियों, हमारी आज की चर्चा इमोशंस पे रहेगी जिसे आप संवेग भी कहते हैं। इमोशंस का हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। यदि हम अपने जीवन से खुशी, गम ये पल निकाल दें तो मेरे ख्याल से हमारा जीवन बहुत ही बोरिंग और बहुत ही नीरस हो जाए। तो इमोशंस जो हैं ये हमारे लिए मनुष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं क्योंकि इमोशंस ही हमारे जीवन में रंग भरते हैं। यही हमारे जीवन में एक्साइटमेंट, इंजॉयमेंट लेकर आते हैं। अगर हम अपने जीवन में से इमोशंस को अलग कर दें तो हमें एक सूनापन, एक खालीपन सा नज़र आएगा। तो इसलिए ह्यूमन बींग्स के लिए तो इमोशन बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और हम इमोशंस जो हैं वो हम ये कह सकते हैं कि कई बार इमोशंस हमें ऐसे ऐसे काम करने पर हमसे ऐसा ऐसा काम करवा लेते हैं जो हम सोच भी नहीं सकते। आपने देखा होगा कि एक सैनिक जो है वो अपने देश से प्रेम करता है। प्रेम क्या है? एक संवेग है। और वही प्रेम जो है, जब उसके देश पर किसी प्रकार का कोई खतरा आता है तो वही प्रेम उसे उसका जीवन उस देश पर निछावर करने में मदद करता है। उसी प्रेम के कारण वो जो है वो अपने जीवन का बलिदान दे देता है। तो इमोशंस जो हैं ये मनुष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और मनुष्य अपने जीवन काल में बहुत सारे इमोशंस को का अनुभव करता है, बहुत सारे इमोशंस को एक्सपीरियंस करता है। जैसे खुशी का, जैसे हम किसी की मदद करते हैं या हमारे साथ कुछ अच्छा होता है तो हम खुश हो जाते हैं। तो खुशी क्या है? एक संवेग है। हमें किसी बात पे बहुत गुस्सा आ जाता है, क्रोध आ जाता है, तो वो भी एक संवेग है। किसी बात पर हम जो है दुखी हो गए, दुख, डर, किसी चीज़ को देखकर हम डर गए। अपने माता-पिता से जो हम प्रेम करते हैं, वो प्रेम भी एक संवेग है। किसी से हम नफ़रत करते हैं, वो नफ़रत भी संवेग है। तो मनुष्य अपने जीवन काल में अलग-अलग समय पर अलग-अलग तरह के संवेगों का अनुभव करता है। और ये संवेग जो हैं, वो उसके जीवन को खुशनुमा बना देते हैं, क्योंकि अगर ये संवेग ना हो, तो मेरे ख़्याल से जीवन बड़ा ही रंगहीन हो जाएगा। ये इमोशंस तो रंग हैं, जो हमारे जीवन में रंग भरते हैं। अब इस इमोशंस को समझने के लिए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि इमोशन वर्ड की उत्पत्ति किस शब्द से हुई। द वर्ड इमोशन इज डिराइव्ड फ्रॉम अ लैटिन वर्ड इमूवर विच मीन्स टू एक्साइट और टू अराउज। इमोशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के इमूवर शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है उत्तेजित होना। यदि हम सिंपल शब्दों में डिफाइन करना चाहें, परिभाषित करना चाहें कि इमोशन का क्या अर्थ है, तो इमोशन का अर्थ होता है एक उत्तेजना की स्थिति। जब हमारा शरीर जो है उत्तेजित हो जाता है, ना सिर्फ बाहरी तौर पर बल्कि आंतरिक तौर पर भी जब उसमें उत्तेजना पैदा हो जाती है, तो उस अवस्था को हम इमोशन कहते हैं। वैसे तो अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने इसकी अलग-अलग परिभाषा दी है। किसी ने डेफ़िनेशन देते हुए इमोशन को कहा है कि ये उत्तेजित करने की अवस्था है। किसी ने कहा है ये एक तरह का डिस्टर्बेंस पैदा कर देती है व्यक्ति में। तो अलग-अलग लोगों ने इसे अलग-अलग तरह से डिफ़ाइन करने का प्रयास किया है। लेकिन अभी तक मनोवैज्ञानिकों में कोई एक सहमति नहीं हो पाई है कि ये एक स्पेसिफ़िक डेफ़िनेशन जो है वो इमोशन को पूर्ण रूप से डिफाइन करती है। तो ऐसा नहीं है। तो इसलिए बहुत सारे लोगों की अलग-अलग डेफिनेशंस दी गई हैं और आप उसमें से कोई भी 1-2 जो डेफिनेशंस आप लिखना चाहें तो कोई भी लिख सकते हैं। सभी डेफिनेशंस जो हैं वो करेक्ट हैं। ठीक है? और क्या है कि इमोशंस जो हैं, इमोशंस के लिए एक डेफिनेशन पीटी यंग ने दी थी। पीटी यंग कहते हैं इमोशन इज़ एन एक्यूट डिस्टर्बेंस ऑफ द ऑर्गेनिज्म एज अ होल, साइकोलॉजिकल इन ओरिजिन, इन्वॉल्विंग बिहेवियर, कॉन्शियस एक्सपीरियंस एंड विसीरल फंक्शनिंग्स। पीटी यंग ने जो इमोशन को डिफाइन किया है तो वो कहते हैं, यहाँ जो वर्ड ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म का अर्थ है व्यक्ति या इंडिविजुअल, कि इमोशंस के दौरान जो है व्यक्ति के अंदर शारीरिक तौर पर बहुत सारे डिस्टर्बेंसेस, अशांति सी पैदा हो जाती है, बहुत सारी चेंजेस उसमें व्यक्ति जो है अपने आप में महसूस करने लगता है। जैसे फॉर एग्जांपल किसी व्यक्ति ने शेर को देखा, शेर को देखने पर उसमें डर का जो है इमोशन पैदा हुआ, तो उस डर के कारण क्या होगा, उसके शरीर में बहुत तरह की जो डिस्टर्बेंसेस हैं, बहुत तरह की चेंजेस जो हैं उसके शरीर में आएँगी। जैसे कि उसके दिल की धड़कन जो है वो बढ़ जाएगी। अगर एक नॉर्मल इंसान को हम देखते हैं,
तो उसकी 1 मिनट में दिल की धड़कन होती है 72 टाइम्स, वो 1 मिनट में धड़कती है। वहीं जो व्यक्ति डरा हुआ है, हो सकता है उसकी दिल की धड़कन जो है वो 100 तक पहुँच जाए। तो दिल की धड़कन बढ़ सकती है, ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है, जो साँस की प्रक्रिया जो है वो तेज़ हो सकती है, उसका गला सूख सकता है। तो बहुत तरह के जो चेंजेज़, जो हम शारीरिक परिवर्तन जो हैं उस व्यक्ति में हमें देखने को मिलते हैं। और ये भी कहा जाता है कि जो डर या जो खुशी है, ये क्या है, ये एक मानसिक स्थिति है, ये साइकोलॉजिकल इन नेचर होती है। मान लीजिए आपने शेर को देखा, शेर क्या है, एक उद्दीपक है, एक स्टिमुलस है, उसको देखने के बाद आपके मन में क्या भाव आया, डर। तो डर क्या है, ये आपकी मनोस्थिति है उस समय की, आप इस समय डरे हुए हैं, ठीक है? और उस डर के कारण आप एक पर्टिकुलर तरीके से बिहेव करेंगे। कैसे बिहेव करेंगे? आपने शेर को देखा, देख के आप डर गए और आप फटाफट वहाँ से भाग गए। आपने क्या बिहेव किया? आप फटाफट वहाँ से भाग गए। और तीसरी चीज़ ये है कि इमोशन कब पैदा होते हैं, जब हम स्टिमुलस को, कि ये स्टिमुलस यहाँ पर प्रेजेंट है, जब हम उस चीज़ को परसीव करते हैं, जब हम कॉन्शियस होते हैं, हम उस चीज़ की प्रेजेंस का अनुभव करते हैं। अगर मान लीजिए मैंने शेर को देखा, तभी तो मेरे में डर का भाव उत्पन्न होगा। अगर मैंने शेर को देखा ही नहीं, चाहे शेर वहाँ प्रेज़ेंट है, लेकिन मैंने अगर शेर को देखा ही नहीं, मैं कॉन्शियस ही नहीं हूँ, मुझे पता ही नहीं है कि शेर वहाँ पर है, तो मेरे में डर का भाव पैदा नहीं होगा। तो इमोशन में कॉन्शियस एक्सपीरियंस होना भी बड़ा ज़रूरी है कि वो जो चीज़ वहाँ पर है, हमें पता भी है कि वो चीज़ वहाँ प्रेज़ेंट है। साँप से हमें डर लगता है। अब अगर साँप वहाँ घूम रहा है, लेकिन मैंने साँप को देखा ही नहीं, तो जब तक मैंने साँप को देखा ही नहीं, तो मेरे में डर की उत्पत्ति होएगी नहीं। डर की उत्पत्ति नहीं होगी तो मेरे में डर का संवेग भी पैदा नहीं होगा, ठीक है ना? तो इमोशंस में क्या होता है, एक तो शारीरिक डिस्टर्बेंस हो जाती है, हमारी जो बॉडी है उसमें बहुत तरह की चेंजेस हो जाती हैं। फिर क्या हो जाता है कि उस चीज़ को, वो जो चीज़, जो डर पैदा करने वाली जो चीज़ है, जो स्टिमुलस है, उस चीज़ का प्रत्यक्षण होना बड़ा ज़रूरी है कि मैं उस चीज़ को देख भी पा रही हूँ, मैंने उस पे अपना ध्यान केंद्रित भी किया है, मुझे पता भी चला है वो चीज़ है कि नहीं है। अगर मैंने उस पे ध्यान दिया है, तभी इमोशन पैदा होगा। और तीसरा है विसीरल फंक्शनिंग, का मतलब है कि जब हम इमोशंस में होते हैं, तो हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स हमारी बॉडी के होते हैं, उनकी फंक्शनिंग में भी चेंजेस आती हैं। जैसे बहुत तरह के हार्मोन्स की जो सिक्रीशन है, वो जो है वो बढ़ जाएगी, या हो सकता है हमारी जो भूख है वो कम हो जाए, या हो सकता है हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसका जो नॉर्मल फंक्शनिंग है वो नॉर्मल फंक्शनिंग ना हो। तो पीटी यंग कहते हैं कि इमोशन क्या है? इमोशन जो है, संवेग संपूर्ण व्यक्ति की तीव्र अशांति है, यानी कि इसमें व्यक्ति अशांत होता है, चाहे वो हम इंटरनली कहें, उसको हम कहते हैं कि वो आंतरिक तौर पे जो है व्यक्ति वो अशांति का अनुभव करता है, और उसके व्यवहार में भी हमें वो चीज़ देखने को मिलती है, ठीक है ना? उसके व्यवहार में भी हमें देखने को मिलती है, उसके आंतरिक जो अंग हैं उसमें भी हमें वो चीज़ देखने को मिलती है। तो इमोशंस एक्चुअली क्या है, ये एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स, जटिल अवस्था होती है, क्योंकि इसमें शारीरिक परिवर्तन भी होते हैं, इसमें उत्तेजनशीलता का स्तर भी काफ़ी बढ़ जाता है। तो इसलिए हम कहते हैं कि इमोशन एक जटिल अवस्था होती है, ये एक कॉम्प्लेक्स स्टेट होती है। और दूसरा क्या होता है कि जब हम इमोशनल स्टेट में होते हैं, तो हम अपने इमोशंस को अपनी मूवमेंट्स के द्वारा एक्सप्रेस भी करते हैं, उसकी बाहरी अभिव्यक्ति भी करते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैं गुस्से में हूँ, ठीक है? या आप मान लीजिए जैसे छोटे बच्चे को आपने देखा होगा, जब वो गुस्से में होते हैं तो वो क्या करते हैं, पैर पटक पटक के मारते हैं, अपने ऐसे पैरों को मारेंगे, किसी चीज़ को किक करेंगे। तो उससे हमें पता लग जाता है कि इस समय ये गुस्से में है। या जब व्यक्ति गुस्से में होता है तो उसके हाथ पैर, कई लोग हाथ पैर अपने चला रहे हैं, उनकी भुजाएं फड़कनी शुरू हो जाती हैं, तो इससे हमें पता चल जाता है। या उनकी जो आँखों से हमें पता चल जाता है, उनके चेहरे से हमें पता चल, लाल हो जाता है चेहरा, तो हमें पता चल जाता है। तो इमोशंस में जो है, जो बॉडी की मूवमेंट्स हैं वो भी हमें हमारे इमोशंस को एक्सप्रेस करती हैं, उससे भी हमें पता चलता है कि व्यक्ति इस समय इमोशंस में है। और जो संवेग होता है, जो इमोशन होता है, उसमें किसी न किसी तरह की आत्मनिष्ठ भाव जो है वो अवश्य होता है। आत्मनिष्ठ भाव का मतलब है सब्जेक्टिव फीलिंग,
सब्जेक्टिव फीलिंग का मतलब है कि जब आपने जब आप बहुत ज़्यादा खुश हो तो उसमें कौन सी फीलिंग है, एक सुखद अनुभव है ना। कुछ बुरा आपके साथ हो जाता है तो उसमें क्या फीलिंग है, उसमें एक दुखद, एक अनप्लेजेंट फीलिंग आ जाती है। तो संवेग जो है ये इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, इसीलिए हम इसे एक कॉम्प्लेक्स जो है अवस्था या जटिल अवस्था कहते हैं। अब बात करते हैं हम कंपोनेंट्स ऑफ इमोशन की। अब इमोशंस के कुछ तत्व हैं, इन तत्वों के की सहायता से आप इसको और अधिक जो है अच्छे से समझ सकते हैं। तो सबसे पहला जो तत्व जिसको हम कहते हैं फिजिकल कंपोनेंट या दैहिक तत्व। दैहिक तत्व जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि जब हम इमोशनल स्टेट में होते हैं तो हमारे शरीर में बहुत तरह के परिवर्तन होते हैं। हमारे दिल की धड़कन बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है, हमारी सांस तेज भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, घट सकता है। इस तरह के बहुत सारे चेंजेस जो हैं वो इमोशंस के दौरान हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद आता है कोग्निटिव कंपोनेंट या संज्ञानात्मक तत्व। संज्ञानात्मक तत्व का मतलब है कि हमने स्टिमुलस को या उद्दीपक को कैसे परसीव किया, उसका प्रत्यक्षण कैसे किया। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हमने अगर शेर को देखा और शेर को देखने के बाद हमारे दिमाग में ये ख्याल आया कि शेर खतरनाक होता है, वो इंसान को खा जाता है, ठीक है ना। तो क्या होगा, हमने क्या परसीव किया कि शेर खतरनाक होता है और ये हमें खा सकता है। जब हमने इस तरह से चीज़ों को परसीव किया तो हमारे में किस संवेग की उत्पत्ति होगी, डर की उत्पत्ति होगी। क्योंकि हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन, जो नॉलेज मेरे पास है, मेरे जो थिंकिंग प्रोसेस उस समय जो मेरा चल रहा है वो मुझे ये बता रहा है कि शेर खतरनाक है और मुझे इससे अपना बचाव करना है। नेक्स्ट आता है आपका बिहेवियरल कंपोनेंट या व्यवहार परक तत्व। अब हमने चीज़ों को हमने देख लिया, शेर को हमारे दिमाग में, हमने शेर को भी देख लिया और हमारे दिमाग में ये भाव भी है, हमारे दिमाग की ये सोच, हमारे दिमाग में ये इन्फॉर्मेशन है कि जो शेर है ये खतरनाक होता है, ये हमें खा सकता है। अब क्या होगा कि हम डरे हुए हैं। अब जब हम डरे हुए हैं तो उसका असर हमारे व्यवहार पे भी तो देखने को मिलेगा, है ना। हमारे व्यवहार पे क्या देखने को मिलेगा कि हम अपने आप को बचाने के लिए फटाफट वहाँ से भागने का प्रयास करेंगे। तो हमारे बिहेवियरल कंपोनेंट में क्या आ गया कि हमने फटाफट वहाँ से हम भाग गए। तो ये क्या है, ये तीनों जो कंपोनेंट्स हैं, अगर इन तीनों तत्वों को आपने समझ लिया तो आपको इमोशंस समझ आ जाएंगे। तो एक बार हम फिर से रिवाइज करते हैं कि इमोशंस होते क्या हैं। Emotion is a state of the individual in which the body is externally as well as internally very profoundly upset। कि जब व्यक्ति इमोशंस में होता है तो उसकी जो बॉडी होती है वो इंटरनली तौर पर और एक्सटर्नली तौर पर दोनों ही तरह से बहुत ज़्यादा अशांत होती है। जैसे एक्सटर्नली तौर पे हाथ पैर वो कैसे मार रहा है, इससे हमें पता चल जाता है। या कुछ लोगों ने ये भी कहा है कि संवेग क्या है, एक जटिल भाव की अवस्था होती है जिसमें कुछ खास खास शारीरिक एवं ग्रंथीय क्रियाएं होती हैं। यानी कि शरीर में बहुत सारे, अगर हम बात करते हैं, परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। शरीर ग्रंथीय मीन्स हमारे जो ग्लैंड्स हैं, ग्लैंड्स क्या करती हैं, हार्मोन्स को सिक्रीट करती हैं, पैदा करती हैं। तो उनकी जो सिक्रीशन का जो प्रोसेस है उसमें भी हमें चेंजेस देखने को मिलती हैं। फिर कुछ लोग ये भी कहते हैं कि जो संवेग है इसमें दैहिक उत्तेजना, चेतन अनुभूति तथा व्यवहार परक अभिव्यक्ति सम्मिलित होती है। कहने का भाव ये है, अगर हम मोटे तौर पर डिफाइन करते हैं कि इमोशन क्या है, तो इमोशन का अर्थ ये होता है कि जब व्यक्ति उत्तेजना की स्थिति में होता है, जब उसमें दैहिक उत्तेजना उत्पन्न होती है, जब उसमें चेतन अनुभूति होती है और जब इन चीज़ों का हम उसके व्यवहार के ऊपर प्रभाव देखते हैं तो हम कहते हैं कि व्यक्ति इस समय इमोशन की स्थिति में है। तो आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा कि हम संवेग किसे कहते हैं और संवेग के कौन कौन से तत्व हैं। धन्यवाद।